कबूतर रॉकेट बनाता है क्योंकि उसे चांद पर जाना है। वो उड़ता है, चांद पर पहुंचता है, वहां अंडे देता है। अब चांद से अंडों की बारिश होती है। धरती पर बवाल मच जाता है। नासा कबूतर को पकड़ लेता है। कबूतर को चांद से निकालकर वापस भेजा जाता है। वो रोता है, मेरा अंडा अब चांद पर है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।